अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, ये मीरा गाड़ी है 2012 मॉडल। इस गाड़ी का मसला ये था कि जिस टाइम गाड़ी राइट या लेफ़्ट टर्न करते थे तो ये इसकी जो एक्सल किट थी वो आवाज़ करती थी और सीधे भी आवाज़ आती थी। तो इसको हमने चेक किया, इसका जो राइट साइड का गोडा है उसकी किट ख़राब थी। ठीक है, अब हम इसमें जेन्युइन मुकम्मल गोडा न्यू डाल रहे हैं, ये वाला। और दूसरा, इसकी जो बैटरी है वो कमज़ोर थी, बैटरी रिप्लेस कर रहे हैं। तीसरा, इसमें डिस्कों की आवाज़ थी, जब डिस्कें चेक की डिस्कें बिल्कुल ख़त्म थी। अब हमने इसकी नई डिस्कें डाली हैं। पुरानी डिस्कें दिखाना, ये पुरानी डिस्कें भी मैं आपको इसका चेक कराता हूँ। ये देखें, बिल्कुल कमज़ोर हुई हुई थी डिस्कें। तो हम डिस्कें इसमें लगाएंगे और गोडा लगाएंगे। ये देखें, इंशाल्लाह ये सारे मसले इनके हल हो जाएंगे।